मेरा नाम है वीर खत्री और आप देख रहे हैं वर्चुअल टेक स्टेशन। तो दोस्तों आज मैं करने वाला हूं अनबॉक्सिंग और रिव्यू HP K300 मेम्ब्रेन कीबोर्ड का। इससे पहले मैं अनबॉक्सिंग करूं, अगर आपको नहीं पता है मेम्ब्रेन कीबोर्ड, चिकलेट कीबोर्ड और मैकेनिकल कीबोर्ड में क्या डिफरेंस है, तो आप ज़रूर जाके आई कार्ड पे मैंने एक वीडियो का लिंक दिया है जिसमें मैंने आपको सब कुछ बताया कि मेम्ब्रेन कीबोर्ड, चिकलेट कीबोर्ड और मैकेनिकल कीबोर्ड में क्या अंतर होता है। तो इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर जाके उसको चेकआउट कीजिएगा। तो चलिए अब हम करते हैं अपने HP K300 गेमिंग कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। पहले हम देख लेते हैं बॉक्स पे क्या रिटर्न है। ये देखिए आप बॉक्स पे इसकी स्पेसिफिकेशंस लिखी हैं और इधर बॉक्स पे इसके 2 कलर्स दिए गए हैं। तो चलिए हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। देखिए दोस्तों ये कितने अच्छे से पैक होके आता है। ये रहा हमारा कीबोर्ड, ये रहा मेरा बिल, ये इसका पब्लिक नोटिस, ये वारंटी कार्ड और ये और भी डॉक्यूमेंटेशंस। तो चलिए इन सबको रखते हैं साइड में और निकालते हैं हमारा कीबोर्ड। वाह, ये देखिए दोस्तों कितना अच्छा है ये कीबोर्ड। आप इसकी साउंड भी सुन सकते हैं। तो ये है हमारे कीबोर्ड के फर्स्ट इम्प्रेशन। तो ये कीबोर्ड आपको मार्केट में अभी 1399 का मिल जाएगा। मैंने अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो उससे भी आप जाके परचेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने कर दिया अपने कीबोर्ड को टर्न ऑन और आप इसकी LED देख सकते हैं। वैसे तो इसकी बैकलाइट है वो इतनी ब्राइट नहीं है, लेकिन तब भी ठीक है। और इसमें 2 LED मोड्स आते हैं जिसे आप FN और F8 से चेंज कर सकते हैं। अब देखिए इसमें 2 मोड है, एक ब्रीदिंग और एक स्टैटिक। स्टैटिक माने रुका हुआ मोड और ब्रीदिंग माने जो धीरे धीरे बंद होता है, धीरे धीरे चालू होता है। तो और आप इसके ब्रीदिंग मोड को FN+F2 दबा के रोक सकते हैं। आप इसकी जो बैकलाइट की ब्राइटनेस है वो भी FN+2 दबा के डिम कर सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं ऐसे करके। और अगर आपको वापस इसको टर्न ऑन करना हो तो FN+8 दबाइए 2 बार, तो ये अपनी फुल ब्राइटनेस पे पहुंच जाएंगे। और आप जैसे ही तीसरी बार दबाएंगे ये पहुंच जाएगा ब्रीथिंग मोड पे। तो हम वापस इसको ले आते हैं स्टैटिक मोड पे ऐसे। तो अब देखते हैं इसके मल्टीमीडिया कीज़ के बारे में। इसके पास 6 मल्टीमीडिया कीज़ हैं और इसमें टोटल कीज़ हैं 104। तो अगर हम दबाएं FN+F1 तो ये म्यूट हो जाएगा। आप देख सकते हैं मेरे कीबोर्ड पे म्यूट का साइन बन के आ रहा है। अगर आप FN+F2 दबाएं तो इसकी वॉल्यूम डिक्रीज़ होगी। FN+F3 दबाएं तो इसकी वॉल्यूम इंक्रीज़ होगी। FN+F4 दबाएं तो प्ले और पॉज कर सकते हैं आप अपनी वीडियो को। अगर आप FN+F5 दबाएं तो आप प्रीवियस इमेज पे जा सकते हैं। जैसे आप कभी इमेज देख रहे होते हैं तो आपको आगे इमेज पे जाना होता है, पीछे जाना होता है, तो इसमें आप FN+F5 दबा के प्रीवियस इमेज पे जा सकते हैं। और अगर आपको नेक्स्ट इमेज पे जाना है तो आप FN+F6 दबा सकते हैं। और अगर आपको गेमिंग और वर्क मोड ऑन करना है, जिससे आपका जो विंडोज़ बटन है, देखिए आप अभी मैं विंडोज़ की दबाकर विंडोज़ का जो मेन्यू है उसको ला सकता हूं। लेकिन अगर मैं इसमें FN+F12 दबा दूंगा तो यहाँ पे इसका एक LED इंडिकेटर भी है, ये आप देख सकते हैं। अगर मैं अब विंडोज़ दबाऊंगा तो ये टर्न ऑन नहीं होगा। ये आपके गेमिंग में और वर्क में बिल्कुल भी इंटरप्शन नहीं करेगा। तो आप ऐसे इसको कर सकते हैं। मुझे बहुत ही अच्छा फीचर लगा और मैं तो इसको ज़रूर यूज़ करूँगा। अब बात करते हैं इसके अगले FN की के बारे में, जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जो है लाइट इंडिकेटर्स। तो दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं इसके LED इंडिकेटर्स के बारे में। आप देख सकते हैं इसके यहाँ 4 LED इंडिकेटर्स हैं, 1 2 3 4। ये देखिए आप, इसमें पहला इंडिकेटर है नमपैड का, दूसरा इंडिकेटर है कैप्स लॉक का और तीसरा इंडिकेटर है इसमें स्क्रॉल लॉक का। स्क्रॉल लॉक आप ऐसे कर सकते हैं, यहाँ पे एक स्क्रॉल लॉक का बटन दिया है। अगर आप इसको प्रेस करेंगे तो आपका ये जितने भी एरो कीज़ हैं ये स्क्रॉल करना बंद कर देंगे। तो आप इससे इसको भी लॉक कर सकते हैं। स्क्रॉल लॉक को अगर मैं दोबारा दबाऊंगा तो ये फिर से वर्क करने लगेंगे। तीसरा बटन है तीसरा LED है स्क्रॉल लॉक की और चौथी LED है FN+F12 की, जो मैंने आपको पहले ही बताया था, जो विंडोज़ बटन को लॉक कर देता है।
अगर मैं इसको दोबारा दबाऊँ तो विंडोज़ बटन काम करने लगेगा। तो दोस्तों अब मैं आपको करके दिखाता हूँ टच टाइपिंग। तो आप इसकी टाइपिंग साउंड भी सुन सकते हैं। आप ये देखिए, तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं टच टाइपिंग की साउंड भी इसकी। तो यही होता है वीडियो का एंड। और मैंने आपको मेरे आई कार्ड बटन में लिंक दे दिया है मेरे वीडियो का, जिसमें मैंने आपको हर कीबोर्ड के बारे में बताया है। ये कीबोर्ड आपको मिल जाएगा अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट पे, तो लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, तो उस लिंक से जाके बाई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।